सूखी खांसी के लिए ये 3 सबसे अच्छी टैबलेट हैं फॉर ड्राई कफ। तो ये सबसे पहले आती हैं विस्कोजॉय। विस्कोजॉय टैबलेट है ये, आप नाम याद रखिए, विस्कोजॉय। और ये सेकंड नंबर पर है ओटस तुलसी। सूखी खांसी के लिए ये टैबलेट बताई जा रही है फॉर ड्राई कफ। ये 3 टैबलेट हैं, आप अगर लें तो आपको पता होना चाहिए ये टैबलेट कौन सी है, क्या नाम है और किस लिए यूज़ हो रही है। और ये है सबसे लास्ट कॉफसिल। ये टैबलेट है, मतलब इसको पानी से नहीं, ऐसे ही मीठी टैबलेट है, जैसे टॉफ़ी कैंडी वगैरह खाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही खानी है। ये कॉफसिल की टैबलेट है, मीठी गोलियां टाइप, जैसे टॉफ़ी खाते हैं बिल्कुल वैसे ही। थैंक यू सो मच।